चलिए बनाते हैं काढ़ा जो कि काफ़ी हद तक आपको खांसी और जुकाम से राहत दिलाएगी और इसका टेस्ट भी ठीक ही ठाक है, आप पी सकते हो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे जो कूटने वाला बर्तन होता है ना, यानी ओखली, वो ले लिया है। अब इसमें डालेंगे लौंग, काली मिर्च, अदरक, दालचीनी और तुलसी के कुछ पत्ते। अब हम इसे अच्छी तरह से कूट लेंगे। अब ये तैयार है, तो मैंने यहाँ पे एक बाउल में डाला है पानी, और जब पानी में उबाल आ जाएगा तो हमने जो कूट करके रखा है वो डालेंगे, और तेज़पत्ता और गुड़ डाल देंगे, और एक पिंच के करीब नमक, और इसे 1 मिनट तक हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। तो अब हमारा काढ़ा तैयार है। तो अब हम इसे छन्नी से छान लेंगे। तो बस अब ये तैयार है, तो आप इसे सुबह के टाइम में ले सकते हो। बाय।